हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे नॉर्वेन एलएस कॉफ सिरप के बारे में। नॉर्वेन एलएस कॉफ सिरप बनाया है इनसेनी कंपनी ने और उसका जो कंपोजिशन है यहाँ ईच 5 ml कंटेन्स लीवोसल्बुटामोल सल्फेट 1 मिलीग्राम, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 30 मिलीग्राम एंड ग्वाइफेंसिन 50 मिलीग्राम। और उसका यूजेस के बारे में बताओ तो ये वेट कफ में यूज़ किया जाता है, मतलब बलगम वाली खांसी में ये दवाई बहुत अच्छा काम करते हैं। और यूजेस के बारे में बताओ तो डोजेस के बारे में बताओ तो ये दवाई यूज़ करने से पहले आप लोग डॉक्टर का सलाह ले लीजिए। फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू।